जगत शिरोमणि मंदिर का इतिहास क्या है? इतिहासकारों के मुताबिक जयपुर के महाराजा सवाई मानसिंह प्रथम की पत्नी रानी कनकावती ने अपने 14 साल के बेटे कुंवर जगत सिंह की याद में सन 1599 में मंदिर का निर्माण शुरू करवाया था। 9 साल चले निर्माण कार्य के बाद यह 3 मंजिला भव्य मंदिर वर्ष 1608 में बनकर तैयार हुआ। मंदिर का नाम जगत शिरोमणि मंदिर रखा गया।